Bismillahirrahmanirrahim. So today is our class on sports physiology, and we are going to study blood pressure regulation as a general principle, and then apply changes in cardiovascular system during exercise. So इसमें है कि जब arterial pressure regulation की बात करते हैं तो इसमें basically दो main mechanisms है और बाकी minor mechanisms है. The two main mechanisms are baroreceptor mechanism and renin-angiotensin-aldosterone mechanism. Baroreceptor mechanism is the faster response, and the renin-angiotensin-aldosterone mechanism is the slower, sustained response of the body to changes in blood pressure. So first of all, baroreceptors, it's fast, it's a neural mechanism, and basically, where are these receptors present? These are basically present in the aorted and carotid sinuses. Where are these sinuses? This is in case of the carotid sinus, just when the carotid artery bifurcates to form the internal external carotid artery. The beyond that, there is a slight dilatation of the wall of the, is called the carotid sinus. और उसके अंदर जो nerve endings होती हैं, वो actually वो nerve endings को ही baroreceptors कहते हैं. और इसके अलावा aortic aorta की wall में भी वो आपके baroreceptors होते हैं कि नहीं aorta में? I can't recall. Yes, aortic arch में भी होते हैं. There are these nerve endings. And होते हैं वहाँ पे. Are a part of the wall. So when the wall will stretch because of increase in blood pressure, it will stretch the nerve endings, and more sodium channels will open, and they will become more excitable. The nerve impulse transmission will increase. And conversely, when the stretch is reduced, even then these nerve endings are stimulated, and they will respond in the opposite direction to changes in blood pressure. So let's, in order to understand the way baroreceptors regulate blood pressure, we need to understand the concept of set point. There is a set point for mean arterial pressure. ये एक तरह का thermostat होता है. जैसे हमारे जो ACs हैं, अगर हम 26 या 28 degrees पे या 24 degrees पे रखते हैं, इसका मतलब है कि जैसे ही temperature गिरेगा, ये इसको raise कर ज्यादा गिरेगा, एसी बंद हो जाएगा ताकि रूम टेम्परेचर वापस 24 पे पहुंच जाए, और अगर गर्मी ज्यादा हो जाएगी तो वो एसी ऑन हो जाएगा और टेम्परेचर को वापस लाने की कोशिश करेगा. तो इस क्योंकि आपने वो उसका सेट पॉइंट डिटरमिन किया है, तो बेरोसेप्टर्स का भी एक सेट पॉइंट होता है, एंड दैट इज 100 मिलीमीटर ऑफ मर्करी. सो व्हेन द ब्लड प्रेशर विल फॉल बिलो 100 मिलीमीटर ऑफ मर्करी, द बेरोसेप्टर्स विल बी activated, and they will increase sympathetic stimulation in order to increase the blood pressure back to normal. And the converse will happen when the blood pressure will rise. They will have the opposite effect on the vasomotor center, and they will decrease sympathetics and increase the parasympathetic stimulation in order to reduce the blood pressure. Ma'am, ye 100 jo hai ye mean arterial pressure hai na? हाँ, ये mean arterial pressure है. Yeah, systolic diastolic नहीं, mean. ठीक है, अब रिस्पॉन्स क्या होगा? ये आपका एफरेंट तो उनमें से जा रहे हैं. यू हैव द ग्लॉसोफेरेंजियल एंड वेगस नर्व्स, आई थिंक ऐसा ही है, विच कैरी द रिस्पॉन्सेज टू द वेसोमोटर सेंटर, एंड द एफरेंट्स आर अगेन बोथ बाय पैरासिंपथेटिक, विच इज द वेगल आउटफ्लो एंड द सिंपथेटिक आउटफ्लो. जब हमें ब्लड प्रेशर इंक्रीज करना है तब ऑब्वियसली सिंपथेटिक आउटफ्लो बढ़ जाता है, पैरासिंपथेटिक कम हो जाता है. जब हमें ब्लड प्रेशर डिक्रीज करना है तब पैरासिंपथेटिक आउटफ्लो बढ़ जाता है और सिंपथेटिक आउटफ्लो कम हो जाता है. अब ये तीन चार मैकेनिज्म्स मिलके ये रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं. सबसे पहले तो व्हेन जब आपकी पैरासिंपथेटिक टोन इज नॉर्मली, यू नो, दिस इज पैरासिंपथेटिक टोन. Parasympathetic innervation of the vagal nerve is controlling the firing of SA node. So when the parasympathetic tone will decrease, the SA node firing will increase and heart rate will increase. That is one mechanism. At the same time, you know, the parasympathetic are not so much innervating the cardiac muscle, sympathetics are, and they increase the force of contraction. So when sympathetic innervation is in uh,
sympathetic pulses are increased, there is increased contractility, which will mean forceful contraction, means more blood will come out of the heart. That means increase in stroke volume. This and heart rate, because cardiac output aakhir mein kya hai? Heart rate multiplied by stroke volume. So cardiac output will increase and blood pressure will increase because more blood will start entering the blood vessels and stretch the walls. Ek aur cheez ye hoti hai ki jab sympathetic supply is increased, we know that sympathetics do not just innervate cardiac muscle, they innervate the smooth muscles of all arterioles of the body. Aur humne pehle bhi discussion ki thi ki jo total peripheral resistance hai, that is basically the tone of the smooth muscles of arterioles. Jitni zyada tone hogi, constricted honge smooth muscles arterioles ke, utni zyada total peripheral resistance hogi aur utna zyada blood pressure badhega. So that is the third way by which baroreceptors will control blood pressure again. And finally, venoconstriction. Is pe bhi humne baat ki thi. Venoconstriction, veins are innervated by sympathetics, but they don't have a very properly developed smooth muscle lining. So venous tone does not contribute to total peripheral resistance. But when this the smooth muscles of the veins will contract, what they will do is they will push back the blood into the heart like a pumping action. And this will increase the venous return. Increase venous return, hum last lecture mein already pad chuke hain, jo char mechanisms hain jisse jab venous return increase hota hai to cardiac output badhta hai. Aur cardiac output badhne se phir aapka blood pressure normally normalize hoga. So venoconstriction indirectly will increase the blood pressure. These are the mechanisms by which baroreceptors will increase the blood pressure. Ab hum aate hain iska practical response, Valsalva maneuver. Can somebody tell me Valsalva? And exhale karne ki koshish karo against a closed mouth and a closed nose. Now I imagine you are all doing this, aur jab aap ye kar rahe hoge to aapko feel hoga ki aapke chest mein pressure badh raha hai. Aisa feel hua aapko? Yes ma'am. Yes ma'am. Agar चेस्ट और में प्रेशर बढ़ेगा तो ये जो इन्फीरियर वेना कैवा और जो वेन्स हार्ट की तरफ वापस आ रही हैं, ठीक है, और इवन ऊपर से सुपीरियर वेना कैवा हार्ट की तरफ आ रही है, दीज वेन्स जैसे मैंने अभी मेंशन किया, इनकी स्मूथ मसल लाइनिंग बड़ी वीक है, सो दे आर जस्ट फ्लैबी वेन्स इजिली अफेक्टेड बाय प्रेशर आउटसाइड. सो व्हेन वी विल डू वाल्साल्वा मैनूवर, जो ज्यादा प्रेशर बनेगा चेस्ट में, उसकी वजह से ये वेन्स जो एंट्री पॉइंट पे थोड़ा सा कलैप्स कर जाएंगी और वीनस रिटर्न कम हो जाए, क्योंकि जब आपके वल्सालवा मेन्यूवर करने की वजह से कार्डियक आउटपुट कम हुआ था, तब एक्चुअली कार्डियक आउटपुट कम होने का मतलब कम ब्लड आयोटा और कैरोटिड आर्टरीज में जा रहा था, उसका मतलब वहां के स्ट्रेच रिसेप्टर्स कम एक्टिवेट हो रहे थे. जब वो स्ट्रेच रिसेप्टर्स कम एक्टिवेट होंगे, दे विल टेक सिग्नल टू द वेजोमोटर सेंटर के ब्लड प्रेशर इज फॉलिंग. वेजोमोटर सिंपैथेटिक आउटपुट इंक्रीज करेगा और सिंपैथेटिक आउटपुट इंक्रीज होने से फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन इंक्रीज होगी और पैरासिंपैथेटिक कम होने से हार्ट रेट बढ़ेगा. जब हमने वाल्साल्वा मैन्यूवर छोड़ दिया तो फिर जब सडनली वीनस रिटर्न वापस आएगा और कार्डियक आउटपुट फिर सडनली बढ़ेगा, तो उस वजह से ये स्ट्रेच होंगे, कैरोटिड साइनस भी, एओर्टिक साइनस भी. ये मैसेज देंगे वेजोमोटर सेंटर को कि ब्लड प्रेशर ज्यादा हो गया, इसको कम करो. सिंपैथेटिक आउटफ्लो कम हो जाएगा, पैरासिंपैथेटिक आउटफ्लो बढ़ जाएगा. सिंपैथेटिक आउटफ्लो कम होने से स्ट्रोक वॉल्यूम कम हो जाएगा, फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन कम हो जाएगी, बीपी कम हो जाएगा, और पैरासिंपैथेटिक बढ़ने से हार्ट रेट कम हो जाएगा. इसी को हेमरेज के केस में भी बेरोसेप्टर्स का रोल है. इसको बस इस तरह से हम देख लेते हैं, अगर आपका ब्लड लॉस होगा, आर्टीरियल प्रेशर विल रिड्यूस, स्ट्रेच ऑन कैरोटिड साइनस बेरोसेप्टर्स की यहाँ उन्होंने एग्जाम्पल दी है, वो रिड्यूस हो जाएगा. तो आपकी हेरिंग नर्व जो उसमें एफरेंट्स जा रहे हैं ऊपर, इट इज अ ब्रांच ऑफ ग्लॉसोफेरेंजियल नर्व, राइट, हेरिंग नर्व, और ये ऊपर जाती है और वेजोमोटर सेंटर में इम्पल्सिस इसकी कम हो जाएंगी एज अ रिजल्ट ऑफ डिक्रीज स्ट्रेच. इसकी वजह से पैरासिम्पथेटिक आउटफ्लो हार्ट में डिक्रीज हो जाएगा क्योंकि हम हार्ट रेट बढ़ाना चाहते हैं, और सिंपैथेटिक आउटफ्लो बढ़ जाएगा क्योंकि हम हार्ट रेट और कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ाना चाहते हैं. ओवरऑल हम कार्डियक आउटपुट और ब्लड प्रेशर को बढ़ाना चाहते हैं इन ऑर्डर टू कॉम्पनसेट फॉर ब्लड लॉस.
और इस तरह आपका आर्टीरियल प्रेशर नॉर्मल की तरफ चला जाता है। अब हम आते हैं, मैंने कहा था दो मेन मैकेनिज्म्स हैं, बाकी साइड मैकेनिज्म्स हैं। एक मेन मैकेनिज्म था फास्ट न्यूरोनल बेरोरिसेप्टर्स, दूसरा मैकेनिज्म है हमारा रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन मैकेनिज्म। अच्छा, ये एक स्लो सिस्टम है लेकिन ये लॉन्ग टर्म सिस्टम है, ये सस्टेन्ड चेंजेस लाता है ब्लड प्रेशर। और इसका जो मेन, ऑल्दो इसके भी वेरियस मैकेनिज्म्स ऑफ एक्शन है, चार पांच है, मैं अभी इसको डिस्कस करूंगी, लेकिन मेनली ये ब्लड वॉल्यूम को एडजस्ट करके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। रेनिन एक एंजाइम है, कहां से प्रोड्यूस होते हैं, हम किडनी में बढ़ चुके हैं, जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस, कि जब ब्लड प्रेशर कम होगा तो रेनिन ज्यादा रिलीज होगा और जब ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा तो रेनिन कम रिलीज होगा, क्योंकि रेनिन इवेंचुअली ब्लड प्रेशर को रेज करता है। रेनिन क्या करता है, एंजियोटेंसिन 1 जो बॉडी में ऑलरेडी सर्कुलेट कर रहा है उसको एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट करता है जो कि फिजियोलॉजिकली एक्टिव है। एंजियोटेंसिन 2 फिर एंजियोटेंसिनोजेज से इवेंचुअली डीजनरेट भी हो जाता है, इसकी एक हाफ लाइफ है। सो वील गो टू दिस टेबल एंड इससे हमारी एक ओवरव्यू हो जाएगा जितना हमें अभी जरूरत है। ये तो ओके कि अगेन हम हेमरेज की मिसाल लेते हैं, हेमरेज हुआ, इफेक्टिव सर्कुलेटिंग वॉल्यूम कम हुआ, आर्टीरियल प्रेशर कम हो गया। आर्टीरियल प्रेशर कम होगा तो किडनी को भी कम सप्लाई जाएगी, जब रीनल परफ्यूजन कम होती है तो रेनिन रिलीज ज्यादा होता है। रेनिन ने कन्वर्ट किया एंजियोटेंसिनोजेन को एंजियोटेंसिन 1 में, और एंजियोटेंसिन 1 को कन्वर्ट किया एंजियोटेंसिन 2 ने थ्रू एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम। ये वो एस एंजाइम है जिसके खिलाफ एंटी हाइपरटेंसिव मेडिकेशन बनती है ताकि एंजियोटेंसिन 2 ना बने और ब्लड प्रेशर रेज ना हो। एंजियोटेंसिन 2 ये चार चीजें करता है। सबसे पहले इट कॉजेज द रिलीज ऑफ एल्डोस्टेरोन फ्रॉम, एल्डोस्टेरोन कहां से रिलीज होता है, अनम्यूट करके कोई बताए, रीनल मेडुला या रीनल कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स आई एड्रिनल मेडुला, मेडुला के एल्डोस्टेरोन पूछे हैं, हाँ एल्डोस्टेरोन कॉर्टेक्स से होगा रिलीज, कॉर्टेक्स मेडुला से तो एपिनेफ्रिन रिलीज होता है। और एल्डोस्टेरोन क्या करता है, ये सोडियम की रीअब्सॉर्प्शन बढ़ाता है इन द किडनी बाय एक्टिंग ऑन द डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। एंजियोटेंसिन 2 डायरेक्टली भी प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल पे एक्ट करता है, वहां पे एक सोडियम प्रोटॉन एक्सचेंज प्रोटीन है जो कि सोडियम को रीअब्सॉर्ब होकर के जो प्रोटॉन है उसको यूरिन में एक्सक्रीट करती है। एक एंटीपोर्ट सिस्टम है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में which causes reabsorption of sodium from the filtrate into the blood and pushes back protons into the urine. और इसी वजह से अगर angiotensin 2 का action ज्यादा हो जाए तो contracture alkalosis उसको कहते हैं, एक alkalosis mild variety का भी हो सकता है, लेकिन under normal circumstances all it's doing is increasing sodium reabsorption and whenever there is increased sodium absorption water is also reabsorbed. इसके अलावा ये directly thirst center पे काम करता है, आपका वाटर इंटेक ज्यादा हो जाएगा तो आपका ब्लड वॉल्यूम ज्यादा होगा तो आपका ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा। और फाइनली लास्ट ऑफ ऑल सिर्फ इसका चार में से एक मैकेनिज्म है जो कि कंस्ट्रिक्ट वेजो कंस्ट्रिक्शन है, बाकी तीनों एक्शंस जो हैं आप देखो दे आर एक्चुअली अबाउट ब्लड वॉल्यूम मेंटेनेंस। तो ये वेजो, इसके डायरेक्ट एंजियोटेंसिन 2 के रिसेप्टर्स होते हैं स्मूथ मसल्स पे और ये वेजो कंस्ट्रिक्शन करके टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस को बढ़ाता है। इन तमाम वजूहात की वजह से ये ब्लड प्रेशर को नॉर्मलाइज कर देगा इन केस ऑफ अ प्रॉब्लम। अब दो चीजें इंपॉर्टेंट है एक्सरसाइज में, हमें अंदाजा होना चाहिए कि सीधे खड़े रहने से क्या चेंजेस आते हैं कार्डियोवैस्कुलर और जब हम मूवमेंट शुरू करते हैं फिर क्या चेंजेस आते हैं कार्डियोवैस्कुलर। सबसे पहले खड़े होने से देखते हैं, जब आप एक तो है ना इनिशियल रिस्पॉन्स और फिर यू आर लाइक स्टैंडिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम तो आपकी बॉडी कॉम्पनसेट कैसे करती है। इनिशियली जब आप खड़े होंगे आर्टीरियल प्रेशर गिरेगा, अब ये क्यों गिरेगा कौन बताएगा, मैम ब्लड जो है वो वेंस में जो लेग्स हैं ग्रेविटेशन में वीनस रिटर्न कम होगा क्योंकि ग्रेविटी कम हो जाएगी, वेंस को वीनस रिटर्न नहीं करने देती, लेकिन हम उसको फाइट करते हैं जब हम मूव करते हैं तो हमारे मसल्स उसको पंप बैक करते हैं ब्लड को टुवर्ड्स द हार्ट, इसीलिए वीनस रिटर्न मेंटेन रहता है। अगर हम खड़े हो जाएंगे तो ग्रेविटी अब विल गेट अ होल्ड ऑफ द वीनस रिटर्न, वीनस रिटर्न कम होगा तो ब्लड प्रेशर कम होगा क्योंकि कार्डियक आउटपुट कम होगा,
लेकिन कॉम्पनसेटरी रिस्पॉन्स होता है स्टैंडिंग में, अगेन बेरोसेप्टर्स कम इन टू एक्शन एंड वेजो कंस्ट्रक्शन की वजह से ब्लड फ्लो रिटर्न टू नॉर्मल. हार्ट रेट पे खड़े होने से कोई खास फर्क नहीं पड़ता क्योंकि इंट्रेंसिक एक्टिविटी है मेनली हार्ट की, लेकिन फिर भी जब आपका ये जो बेरोसेप्टर रिस्पॉन्स की वजह से जब कॉम्पनसेशन होगी, पैरासिम्पेथेटिक कम और सिंपेथेटिक आउटफ्लो ज्यादा होगा, तो हार्ट रेट नॉर्मल से थोड़ा बढ़ जाएगा. यानी बैठी हुई पोजिशन के मुकाबले में स्टैंडिंग पोजिशन में आपका हार्ट रेट थोड़ा सा बढ़ेगा. कार्डियक आउटपुट भी वीनस रिटर्न की वजह से कम होगा खड़े होने में, और उन्हीं रिस्पॉन्सेज की वजह से जब आपका बैरोसेप्टर्स रिएक्ट करेंगे तो कार्डियक आउटपुट भी बढ़ जाएगा. यही स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ भी होगा. अच्छा, अब टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस को खड़े होने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि वो तो टोन है ना आर्टीरियोल्स की, वो तो अपने आर्टीरियोलर साइड पे तो ग्रेविटी कोई इफेक्ट नहीं कर रही. लेकिन अगेन जब वीनस रिटर्न कम होने की वजह से कॉम्पनसेटरी रिस्पॉन्सेज होंगे तो उस वजह से सिंपथेटिक आउटफ्लो बढ़ेगा और टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस खड़े होते वक्त बैठने से ज्यादा होंगे. इसलिए कहते हैं ना बैठ जाओ, ज्यादा टेंशन हो रही है बैठ जाओ, क्योंकि बैठे हुए आपके टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस और स्ट्रोक वॉल्यूम और ये सिंपथेटिक आउटफ्लो बेसिकली कम होगा, बेरोसेप्टर का रिस्पॉन्स कम होगा. सेंट्रल वीनस प्रेशर, जाहिर है जो वीनस रिटर्न कम हो रहा है तो सेंट्रल वीनस प्रेशर कम हो जाएगा, लेकिन कॉम्पनसेटरी रिस्पॉन्स में क्योंकि वीनस रिटर्न बढ़ जाएगा वीनो कंस्ट्रिक्शन की वजह से, जो सिंपथेटिक आउटफ्लो की वजह से हो रही है, इसीलिए सेंट्रल वीनस प्रेशर वापस बढ़ जाएगा. ओके, देन सो दिस इज अगेन हाउ इज इट हैपनिंग, मेनली बेरोसेप्टर्स. वीनस रिटर्न बेसिकली क्या होगा, आपका स्टैंडिंग में ब्लड इज पूलिंग इन द वेन्स, वीनस रिटर्न इज डिक्रीज्ड, कार्डियक आउटपुट इज डिक्रीज्ड, ब्लड प्रेशर इज डिक्रीज्ड. ये इनिशियली हो रहा है. कॉम्पनसेशन हैपन्स जब बेरोसेप्टर रिफ्लेक्स एक्टिवेट होगा, वो सिंपथेटिक आउटफ्लो को बढ़ाएगा, उसकी वजह से हार्ट में चेंजेस, आर्टीरियोलर कंस्ट्रिक्शन एंड कंस्ट्रिक्शन ऑफ वेन्स लीडिंग टू वीनस रिटर्न, एंड आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल की तरफ आ जाएगा, थोड़ा सा एक्चुअली स्टैंडिंग में बढ़ जाएगा एज कम्पेयर टू सिटिंग के अगर आप कंपेरिजन करें. अच्छा, अब हम आते हैं एक्सरसाइज. एक्सरसाइज में अब आपने दोनों चीजें देखनी है, एक तो है स्टार्ट ऑफ एक्सरसाइज और एक है व्हेन यू आर इन फुल फ्लेश्ड एक्सरसाइज और आपकी मेटाबॉलिज्म चेंज होना शुरू हो जाता है. हार्ट रेट का अफेक्ट है इंक्रीज्ड. अब हार्ट रेट क्यों इंक्रीज होगा एक्सरसाइज में? मैम दो होते हैं, एक तो एंटीसिपेटरी, पहले ही आपका जो फोरब्रेन है वहां से सिग्नल आना शुरू हो जाते हैं, सिंपैथेटिक्स को एक्टिवेट कर देता है. लेकिन फिर जब एक्सरसाइज स्टार्ट करते हो तो मसल्स को फिर सप्लाई ब्लड भी जाना होता है, तो वो फिर हार्ट ओवर एक्टिविटी स्टार्ट कर देता है. तो ये दो इसलिए लगाए हुए हैं कि मल्टीपल इफेक्ट्स हैं. एक तो ये जैसे कहा कि जब आप एक्सरसाइज, आप कभी कभी कहते हो ना मैं सारा दिन चलता रहता हूँ, मेरे वजन भी कम होता, जबकि आप एक्सरसाइज का सोच के जब अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करते हो कि हाँ मैंने अब एक्सरसाइज करनी है, एक एंटीसिपेटरी इंक्रीज इन सिंपैथेटिक एक्टिविटी होती है, वो आपका पहले ही हार्ट रेट बढ़ा देती है, ब्लड प्रेशर बढ़ा देती है ताकि मसल्स को ब्लड सप्लाई अच्छी मिल जाए. अब एक तो ये होगा, फिर जब आप मूव अराउंड करोगे तो आपका जब वीनस रिटर्न बढ़ेगा मसल एक्टिविटी की वजह से, उसकी वजह से वो सारा अफेक्ट होगा कार्डियक आउटपुट पे, हार्ट रेट पे, एंड ऑल दीज फैक्टर्स विल कॉज एन इंक्रीज इन हार्ट रेट. स्ट्रोक वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है, सेम अफेक्ट. कार्डियक आउटपुट भी इंक्रीज हो रहा है, अगेन बिकॉज कार्डियक आउटपुट इज हार्ट रेट मल्टीप्लाई बाय स्ट्रोक वॉल्यूम, और ये सिंपथेटिक आउटफ्लो की वजह से है. आर्टीरियल प्रेशर दे से इज लाइटली इंक्रीज्ड, एंड देयर इज अ रीजन फॉर दैट. द रीजन इज हियर. पहले मैं पल्स प्रेशर को भी बता को अभी इग्नोर करें, ये जो स्लाइट इंक्रीज है उसकी वजह ये टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस है. कि इनिशियली अभी आपने एक्सरसाइज की है, आपका पसीना छूटना नहीं शुरू हुआ, तो सिर्फ सिंपथेटिक एक्टिविटी का रोल होता है और आपकी हार्ट रेट भी इंक्रीज हो रही है, स्ट्रोक वॉल्यूम भी कार्डियक आउटपुट के लिए. इनिशियली आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा राइज करता है, लेकिन जैसे ही आपके मसल्स एक्टिव हो जाते हैं, आपका जो मसल्स में जितने भी कैपिलरी बेड्स और उससे पहले के आर्टीरियोल्स हैं उनमें वेसोडायलेशन हो जाती है बिकॉज ऑफ मेटाबोलाइट्स, बिकॉज ऑफ हाइपोक्सिया. तो लोकल रेगुलेशन ऑफ ब्लड फ्लो जब एक्टिवेट होगी तो आपका जो इंक्रीज हुआ था ब्लड प्रेशर वो वापस डिक्रीज हो जाएगा. डिक्रीज नहीं होगा, बस एक नेट इफेक्ट होगा कि बड़ा स्लाइट इंक्रीज है ब्लड प्रेशर, और टोटल बिकॉज ब्लड प्रेशर इस वक्त जो स्लाइट इंक्रीज है भी वो सिर्फ और सिर्फ इंक्रीज कार्डियक आउटपुट की वजह से है. अदरवाइज टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस तो कम हो चुकी है क्योंकि स्केलेटल मसल में जितने भी आर्टीरियोल्स हैं वो डायलेट कर चुके हैं.
So total peripheral resistance, which is actually what? Is the tone of arterioles. वो आपकी कम हो चुकी है क्योंकि skeletal muscles के जो कि बड़ा part constitute करते हैं circulation का, उसके अंदर के arterioles vasodilate हो चुके हैं. और लेकिन अभी भी slightly blood pressure increased है because cardiac output increased. ये point आपको सबको बड़ा अच्छा clearly समझना है कि जो हम टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस की कई दफा डिस्कस करते हैं ना, तो इनिशियली जब आप एक्सरसाइज स्टार्ट करोगे तब टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस इंक्रीज ही होगा, लेकिन जैसे ही यू गो गेट इनटू द एक्सरसाइज यू मसल स्टार्ट कॉन्ट्रैक्टिंग, मेटाबोलाइट्स इंक्रीज, रिलेटिव ऑक्सीजन डिमांड थ्योरी उसमें आ जाती है, देन योर टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस विल स्टार्ट टू फॉल. और आपका जो ब्लड प्रेशर पहले बहुत ज्यादा राइज किया था, अब वो बिल्कुल थोड़ा सा रीजन रह जाता है. और वो भी इसलिए रीजन रह जाता है, टीपीआर तो कम हो चुका है लेकिन वो अभी भी रीजन है जो स्लाइटली, दैट इज बिकॉज ऑफ इंक्रीज कार्डियक आउटपुट. ठीक है, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट विच वी नीड टू अंडरस्टैंड. एंड फाइनली एवी ऑक्सीजन डिफरेंस, आर्टरीज और वेन्स का ऑक्सीजन डिफरेंस जाहिर है इंक्रीज करेगा. आर्टरीज में ज्यादा ऑक्सीजन आएगी क्योंकि आपकी ब्रीदिंग रेट इंक्रीज हो रहा है, लेकिन चूंकि आपके स्केलेटल मसल्स की एक्टिविटी बढ़ गई है तो उनमें से जो वीनस ब्लड निकल रहा है उसमें ऑक्सीजन कम है. दीज आर द चेंजेस जो कि आप टेबुलर फॉर्म में भी बता सकते हो, और अगर आपको नोट आए तो आप इनकी रीजंस के साथ लिख भी सकते हो. सो दिस इज द ओवरऑल. बिफोर द मीटिंग इज फिनिशेस आई विल फिनिश दिस. एक्सरसाइज में सेंट्रल कमांड, लाइक आई सेड कि पहले हम मेंटली प्रिपेयर हो जाते हैं, सिंपैथेटिक आउटफ्लो खुद ही बढ़ जाता है, पैरासिंपैथेटिक आउटफ्लो कम हो जाता है, और उसकी अपनी सारी जो लवाजमात है सिंपैथेटिक आउटफ्लो की दे हैपन. लेकिन इवेंचुअली लोकल रिस्पॉन्सेज क्लिक इन, वेजोडायलेटर मेटाबोलाइट्स आर रिलीज्ड, स्केलेटल मसल्स के आर्टेरियोल्स जब डायलेट करेंगे तो टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस कम हो जाएगा. इसमें एक और चीज भी डाल लो जो इस चार्ट में नहीं लिखी हुई, कि एपिनेफ जब सिंपैथेटिक एक्टिविटी एक्टिवेट करती है एड्रीनल ग्लैंड्स को, भी सिंपैथेटिक नर्व सप्लाई जाती है, जब एड्रीनल्स को सिंपैथेटिक नर्व सप्लाई जाती है तो वहां पे एपिनेफ्रीन रिलीज होता है ब्लड में. ये सर्कुलेटिंग एपिनेफ्रीन बीटा रिसेप्टर्स पे एक्ट करता है स्केलेटल मसल्स की आर्टेरियोल्स पे, और व्हेन एपिनेफ्रीन एक्ट्स ऑन बीटा रिसेप्टर्स दे आल्सो कॉज वेसोडायलेटेशन. ये वेसोडायलेटेशन जनरल आर्टेरियोल्स में नहीं होती क्योंकि ये रिसेप्टर सिर्फ स्केलेटल मसल की आर्टेरियोल्स में मौजूद होते हैं, और ये फर्दर टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस को डिक्रीज करते हैं इन एडिशन टू द मेटाबोलाइट.